सारे अस्थमा पेशेंट्स को वीजिंग या घरघराहट होती है? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ऐसे कई अस्थमा पेशेंट्स हैं जिन्होंने वीजिंग कभी भी एक्सपीरियंस नहीं किया। अस्थमा एक क्रोनिक लंग कंडीशन है जिसमें लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट यानी कि निचली श्वसन नलियों के सराउंडिंग मसल्स स्क्वीज हो जाते हैं, जिससे सांस बाहर छोड़ने पर एयर फ्लो ऑब्स्ट्रक्ट या सीमित हो जाता है, जिसकी वजह से वीजिंग यानी घरघराहट की कंप्लेंट्स हो सकती है। इसके अलावा अस्थमा के कॉमन सिम्टम्स में ड्राई कफ, बलगम, चेस्ट टाइटनेस और सांस लेने में मुश्किल होना भी शामिल है। अगर आपको अस्थमा के सिम्टम्स है तो आज ही डॉक्टर से मिलें और अपने डिजीज को मैनेज करें। अधिक जानकारी के लिए लंग केयर प्रोग्राम ज्वाइन करें।